कबूतर एक अमरूद ले जा रहा था। अचानक एक तोता ने उस पर हमला कर दिया। अमरूद नीचे दरिया में गिर गया और पानी में बहता हुआ एक खेत तक पहुंच गया। चंद दिन बाद उस अमरूद से एक छोटा सा पौधा निकलने लगा, मगर जमीन बहुत सूखी होने की वजह से वो पौधा मरने लगा। तब रोज एक शेर आता और पौधे की जड़ों में थोड़ा थोड़ा पानी डाल देता। आहिस्ता आहिस्ता पौधे ने दोबारा जान पकड़ ली और चंद सालों में वो एक मजबूत और ऊंचा अमरूद का दरख्त बन गया। फिर शेर ने इसी दरख्त के नीचे अपना ठिकाना बना लिया। सुकून से दिन गुजरने लगे, लेकिन एक दिन बहुत तेज आंधी और तूफान आया। बेचारे शेर का घर उजड़ गया। फिर शेर गम से रोने लगा, क्योंकि सब्सक्राइब नहीं किया था।